तो हेलो गाइस, तो आप लोग देख रहे हो मोहम्मद फिरोज यूट्यूब चैलेंज। जो भी चैलेंज पे नया है लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो। आप लोग को दिखा रहा हूँ हीरो स्प्लेंडर का। पहले हम लोग क्या कर रहा हूँ, ऑयल पंप बैठा लगा हूँ। ऑयल पंप लगाने के बाद तो अब हो रहा है हमारा ऑयल पंप फिटिंग। तो अब आगे बढ़ेंगे और वीडियो एंड तक पूरा रहा। जो भी चैलेंज पे नया है लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो। अब होगा गियर का फिटिंग। तो पहले इस पॉकेट का जो गियर रहेगा बड़ा बड़ा, वो पहले फिट कर लेंगे। और अंदर घुस आता वैसा रहता, वो भी पूरा अच्छी तरह से चेक कर लेना। तो ये हेविली फ्री रहता है। और बूस्ट का प्ले आ गया क्या देख कर लेना, अंदर एक वाशर आता देखो इसके अंदर। तो आप पेनियम लगाएंगे आप गियर सबका। तो हमारा आधा गियर बटाना हो गया देखो। तो आप पूरा पिनियन जो ऊपर से रहता है वो लगाना आप लोग को बताऊंगा। पहले गियर का जो नट रहता है, तो उसका पहले नट वो जो बोल्ट है ना, वो बोल्ट लगा लेंगे। वो बोल्ट लगाने के बाद जो ऊपर वाला जो पेनियम होता है वो ऊपर वाला पेनियम लगाना, मतलब जो गियर उठता, जो पुशिंग होता रहता। और ये कटा हुआ सा रहता है देखो। तो वो नहीं रहेगा तो क्या रहता है, गियर अच्छा मूव भी नहीं होगा। तो मूव भी नहीं होगा तो गियर फंस जाएगा और गाड़ी भी तबलीक होगा। तो फिर अंदर एक वसा रहता है देखो। वो पेनियम डालने के बाद फिर ऊपर आता, फिर ऊपर एक पेनियम आता। और पेनियम डालने के बाद देखो ऊपर एक वाशर आएगा। और उस बाजू का पेनियम भी आप लोग को बता देंगे। वीडियो के अंदर पूरा बने रहो, आप लोग को पूरा दिखाई देता। ऊपर वाशर लग गया देखो। तो आप लोग देख रहे हो ये प्रीमियम भी लगा लिए। तो पहले क्या करेंगे, हम लोग किक सैप को बैठा लेंगे। बिगिन तो बैठा लिए किक सैप यार। उसका जो कैचर रहता किक का, वो कैचर भी चेक कर लेना है। क्या रहता, कैचर खराब रहता, कर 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 वहाँ के साउंड आता है। और स्प्रिंग तो बाहर से आता है, आप लोग को मालूम है। ठीक है। तो ये बियरिंग आ रहा है देखो। ये चेम्बर पे हम लोग डालेंगे। हम लोग पूरा क्लीन करके फिट करके नया जैसा गाड़ी साउंड आना बोल के पहले बियरिंग हल्लो हल्लो मार के बैठा लेंगे। उसके बाद हम लोग पेस्ट लगा लेंगे। पेस्ट लगाने के बाद पैकिंग लगाएंगे ऊपर से। तो ये हमारा हो गया पूरा चेम्बर का बोल। और ऑयल सील जो किट है, पूरा नया ऑयल सील किट लगा देंगे। ऑयल सील किट लगाने के बाद अब हमारा होगा किक का टाइमिंग। किक का टाइमिंग देखो, किक लो आप लोग का स्प्लेंडर का तो आप लोग को मालूम पड़ता है। पहले हम लोग क्या करेंगे, उल्टा फिरा लेंगे। उल्टा फिराने के बाद दांत के ऊपर बैठ जाता है। बैठने के बाद हम लोग किक स्प्रिंग डाल देंगे। उसके बाद फिर ये हाथ से बैठ जाता है और ज़्यादा तकलीफ होता है। स्क्रू ड्राइवर भी यूज़ कर सकते हैं हम लोग। तो यूज़ करने के बाद थोड़ा हल्के से मार के क्या करेंगे, ऊपर रहता है थोड़ा अंदर बैठ जाता है। और उसको ऊपर एक लॉक आता है देखो। वो लॉक नोज प्लग लेके लॉक को बैठा लेंगे। और लॉक को बैठाने के बाद तो हम लोग चलेंगे क्लच की तरफ। और क्लच फिट करने की तरफ चलेंगे। क्लच का वीडियो दिखता हो, पहले गियर का जो सही है उसको फिट कर लेंगे। फिट करने के बाद देखो ये पूरा दांता आता है, ये दांता फिट कर लेंगे।
ये लगाने के बाद देख रहे हो फाइनली हमारा हो गया। अब गियर सब बैठा दिया, गियर सबका हथेलों से मारेंगे और ऊपर टैपिक का जैसा कवर आता है देखो गियर के ऊपर, वो कवर लगा लेंगे। और ये उल्टा लगे तो होल पे बराबर नहीं बैठता, वो आप लोगों को जैसा आना था ऐसा नट बोल्ट ही नहीं लगाएगा। उसके बाद गियर चेंजर रहता है देखो, चेंजर पे जैसे आता जाता रहता है वो लगाएंगे पहले, ये नट फुल टाइट करने के बाद। हमारा असेंबली बैठ गया और एक कटा कटा वाशर आता है देखो दो, तो उसको वाशर से हम लोग ग्रीस लगा के लगा देंगे, नहीं तो गिर जाने के बाद डर लगता है। अब टाइम आएगा क्लच किट फिट करने का, तो क्लच किट फिट करके हम लोग हीरो होंडा का ओरिजिनल डाल रहा हूँ, तो पूरा किट ही डाल रहा हूँ। देख रहा हूँ आप लोग, अब हल्लो हल्लो करके इसको बैठा लेंगे और ऊपर करके नट टाइट कर देंगे।
तो इसका टाइमिंग चेन गया हुआ बोल के हम लोग टाइमिंग चेन को पहले डाल रहे थे। और ये स्प्रिंग हल्लों से पूरा टाइट नहीं करेंगे, हल्लो टाइट करके पहले फुल फिट कर देंगे। तो टाइट भी कर सकते हो, ज़्यादा टाइट नहीं होता इस पर। क्या रहता है, ये थोड़ा पुशिंग करे तो फिर आ जाता, ऊपर आ जाता। तो ये मैग्नेट ऑयल से लगा लेंगे। ऑयल सील लगाने के बाद मैग्नेट का कॉइल रहता है आर्मेचर के जैसे में, उसमें लगा लेंगे। अब लगाने के बाद आप लोग को उसको टाइमिंग की वीडियो दिखा देंगे। और ये ओरिंग भी हम लोग के पास नया है, पूरा पूरा नया किट डाल रहा हूँ, क्या को हीरो होंडा गाड़ी पे ऑयल लीकेज ज़्यादा होता रहता है बोल के। तो आप लोग वीडियो पे अंत तक पूरा बने रहो, पूरा और भी चीज़ आप लोग को देखने को मिलता है। और वीडियो कैसा लगता है गाइस, आप लोग कमेंट करके बोलो, सब्सक्राइब कर दीजिए हमारा चैलेंज को।
उसको हम लोग लगा लेंगे। पहले 10 का सर्कल रिंग बना लेंगे। रिंग बना लेके लगाए तो क्या रहता है, ईजिली रहता। और हम लोग ईजिली बता लेते हैं। कैम सब रॉकर पहले इस पर पूरा फिट कर लेंगे। पूरा फिट करने के बाद उस पर बैठा देंगे। और आप लोग टाइमिंग भी वीडियो देख सकते हैं। टी उधर दाग पे पूरा मार्किंग रहता है। आप लोग वीडियो पे एंड तक पूरा बने रहो, तो पूरा वीडियो पे आप लोग को बता दूँ। और चैनल पे जो भी नया है लाइक कर दो, सब।